साइड में रस्सी निकली रहेगी, रस्सी में दोनों तरफ 50 रहता है सारा दिन बैक वाले में जो हम हाथ के बल पे उठते थे पूरा, जिससे आराम से एक कमर उठाते थे पूरा। इस साइड पर लीजिए, इस साइड हमारी तरफ हैमर दिया आपको बोले हाँ पेट को लगाइए, इधर थोड़ी गहरी सांस, इधर थोड़ी गहरी सांस, इधर थोड़ी गहरी सांस, हाँ इसमें कोई तकलीफ है? इसमें दर्द हो रहा है? हाँ। कहाँ दर्द हो रहा है? और जब हाथों पर उठते तो ऐसे तो होता है? गहरी सांस, गहरी सांस, थोड़ी दोनों हाथों में भी उठाइए, एक कमर में बेल्ट बांध के लटकाने के लिए वजन लटकाने के लिए बोल रहा हूँ, स्टार्ट कीजिए, ठीक है ना? पैरों में कमर बांध दीजिए, साइड में रस्सी निकली रहेगी, रस्सी में दोनों तरफ 50 लटका दिए बेल्ट से नीचे।